أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين على سيدنا ونبينا شفي ذنوبنا طبيب نفوسنا حبيب قلوبنا بالقاسم محمد صلى الله عليه وسلم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين غاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم ومناقبهم وعطشهم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى صلوات محمد الله عليه وسلم سامعین مکرم حاضرین مجلس سورہ زحا کی چھٹی ساتویں اور آٹھویں آیت کی تلاوت کا شرف میں نے حاصل کیا ہے. یہ سورہ مکہ مکرمہ میں نازل ہوا ہے. ظاہری ترتیب کے اعتبار سے قرآن مجید میں یہ 93 نمبر پہ موجود ہے. اس سے پہلے 92 سورے نازل ہوئے اور اس کے بعد 21 سورے نازل ہوئے. جس سورے کی میں نے تلاوت کی ہے اس میں 11 آیات ہیں, ایک رکوع ہے, 40 کلمات ہیں اور 165 حروف ہیں. تھوڑا سا میرے ساتھ جڑ جائیے گا, کیونکہ جس کائنات کو علی برداشت نہیں ہے آج اس کے بھی باپ کی مجلس ہے. تو میں کوشش کروں گا کہ چند سطور آپ کے اذہان میں بالکل نئے لکھ دیے جائیں, تاکہ زمانے کو پتہ تو چلے کہ شے قیمتی ہو تو ظرف بہت قیمتی ہوتا ہے. سورہ زحا کی تلاوت کر رہا تھا, یوں تو گفتگو شروع کرنے سے پہلے یہ سرکار ابو طالب کی دیوان ہے. اس دیوان کا کمال بتاؤں, آپ کے مولا فرماتے ہیں کہ اپنے بچوں کو دو چیزیں ضرور پڑھاؤ, ایک میرے دادا ابو طالب کی دیوان, دوسرے میری دادی سیدہ کا خطبہ فدق. تھوڑا سا بولیے گا میرے ساتھ, میں اس چیز پہ کبھی زور نہیں دیتا کہ بندے کتنے آئے ہیں, میں دیکھتا ہوں سترے کتنے آئے ہیں.
سننے والے چار بھی ہو تو 4000 پہ بھاری ہے. قبولیت ہونی چاہیے. میں جوانوں سے, تمہاری عمر اس وقت ٹیک لگانے کی نہیں ہے میرے بھائی, تھوڑا سا آگے آؤ. ہاں شاد باش, تم نے چھٹے امام کا قول نہیں سنا, مولا نے فرمایا ہے کہ نوجوان دین کی کمر ہے اور وہ اپنی ہی کمر اگر دیوار سے لگا دیں گے دین سیدھا کھڑا کہاں سے ہوگا. ایک سال بعد بھیجے محمد و آل محمد پہ. تو سورہ زہا کی میں نے چند سطور کی تلاوت کا شرف حاصل کیا. زہا روشنی کو کہتے ہیں, لیکن ہر روشنی کو زہا نہیں کہتے. جو روشنی قیامت تک باقی رہے اسے زہا کہتے ہیں. نہیں, تھوڑا سا معنی پہ غور کر لیں. جو روشنی قیامت تک باقی رہے اسے زہا کہتے ہیں. اس ایک سورے میں خدا نے ابو طالب کا بھی ذکر کیا ہے, خدیجہ کا بھی ذکر کیا ہے, ابو طالب کا بھی ذکر کیا ہے, خدیجہ کا بھی ذکر کیا ہے. اب بھی نہیں سمجھے, ابو طالب کے بیٹے کا نام علی ہے, خدیجہ کی بیٹی کا نام فاطمہ ہے, اور دونوں کی اولاد میں سے آخری علی کی روشنی بن کے پردے میں باقی, پردے میں باقی ہے. تو آئیے سرکار ابو طالب پہ گفتگو شروع کرنے سے پہلے ذرا اس سورے کو روایات کی روشنی میں کھنگال لیتے ہیں. ساری باتیں میں نے بتا دی کہ اس پورے سورے میں ایک رکو, 40 کلمات, 165 حروف ہیں. ترتیب کے اعتبار سے 93 نمبر کا, اس سے پہلے 92 سورے نازل ہوئے اور اس کے بعد 21 سورے, 21 سورے اور نازل ہوئے ہیں جو موجودہ ترتیب ہے. اب سنیے صاحب مجمع البیان لکھتے ہیں, رسول سے پوچھا گیا, یا رسول اللہ سورہ زہا پڑھنے کا فائدہ کیا ہے؟ آپ نے کہا جو سورہ زہا پڑھے گا اللہ اس سے راضی ہو جائے گا. کائنات میں سب سے بڑی چیز ہے خدا کو راضی کرنا, اور ایک سورہ میں محمد نے بتایا اللہ راضی ہو جائے گا. بھائی راضی کیوں نہ ہو, اس سورے میں اس کے بابا کا تذکرہ ہے جس نے خدا کی مرضی خریدی ہے. تھوڑا سا جڑتے رہیے گا. پہلا فائدہ, اللہ راضی ہو جائے گا. دیکھیں فائدے تو اس سورے کو پڑھنے کے 14 ہیں. کتنے فائدے ہیں؟ 14. جتنی آپ کی قوت خرید ہوگی اتنی میں بتا دوں گا, جہاں سے آپ کی زبان بند ہوگی میں اپنی زبان دوسری طرف لے آؤں گا. تو آپ جتنا سننا چاہتے ہیں میرے ساتھ جڑے رہیں. پہلا فائدہ یہ ہوگا کہ خدا راضی ہو جائے گا, رسول فرماتے ہیں. دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ جو سورہ زہا سمجھ کے پڑھے گا میں اس کی شفاعت کی ذمہ داری لیتا ہوں. دو فائدے ہوئے. اب جو بچے اسکول جاتے ہیں وہ اگر داد نہیں دیں گے تو اگلی بار ایسا کوئی نسخہ شاہد رضوی پڑھے گا ہی نہیں, کیونکہ ملا کا نسخہ نہیں بتا رہا ہوں, مولا کا بتا رہا ہوں. ملا کا نسخہ فیل ہو سکتا ہے, مولا کا نہیں فیل ہو سکتا. یہ جو بول دیتے ہیں وہ لوہے محفوظ کی تقدیر بنتی ہے. لوہے محفوظ کا لکھا بدل سکتا ہے, ان کا بولا بدل نہیں سکتا. اگر یقین نہ ہو تو علی اپنے کمالات بیان کر رہے تھے, ایک شخص کھڑا ہوا اور کہتا یا علی تم بھی عجیب عجیب باتیں کرتے ہو, کبھی ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ یہ کر دیا تم نے, یہ کر دیا تم نے, یہ کر دیا تم نے. علی پہ بھونکا, بس علی نے اس کی طرف دیکھ کے کہا اب جو لوگوں نے دیکھا کتا بن گیا تھا. یہ نہیں کہا کہ کتا بن جا, ایک سو تھن. بھئی اس نے کیا کیا تھا بچوں, جرم کیا تھا اس کا؟ علی کی فضیلت پہ شک کیا تھا. نہیں بھاؤ نگر میں فکرا پڑھاؤ, علی کی فضیلت پہ شک کیا تھا. علی نے جھٹکے میں اسے کتا بنا دیا. 1400 سال ہو گئے, اگر اب بھی کوئی شک کرے گا پردے میں ایک علی بیٹھا ہے. پردے میں ایک علی بیٹھا ہے. تو تیسری فضیلت کیا ہے سورہ زہا کی؟ ابو طالب سے منسوب سورہ ہے نا,
خدیجہ سے منسوب سورہ ہے نا. اچھا اس سورہ کی آخری آیت کیا پتہ ہے؟ وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. اے محمد یہ جو میں نے نعمتیں دی ہیں نا اسے بار بار گنوانا. آئے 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 اللہ اکبر. یہ جو میں نے نعمتیں دی ہیں نا اسے بار بار گنوانا. کون سی نعمت؟ ایک ابو طالب خدیجہ. ایک ابو طالب خدیجہ. ایک عالم ربانی آیت اللہ اسد حیدر ہاشمی کا جملہ سن لو. وہ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں ہم سے پوچھا گیا ابو طالب کون؟ کہ ابو طالب عباس کا پہلا چہرہ. آج توجہ کیا ہوتا عباس کا پہلا چہرہ. اس جملے کو جا کے سوچئے گا. عباس کا پہلا چہرہ ہے ابو طالب. انہوں نے آگے دلیل لکھ دی میں کوئی زور نہیں لگاؤں گا. وہ کہتے ہیں عباس کا پہلا چہرہ. پہلا کون ہے؟ ابو طالب. نہیں اگر شک ہو تو چلو کتاب کا حوالہ دیتا ہوں. اسرار عباسیہ صفحہ نمبر 72 سطر نمبر 5 روایت داہنی طرف. روایت داہنی طرف حضرت علی اپنی کمر میں اپنے بابا ابو طالب کی محزم نامی تلوار لگائے. بولیے گا بولیے گا سرکار. محزم نامی تلوار. تلوار کا نام تھا محزم. مانا کیا ہے؟ جو سامنے آئے وہ جائے. اور خدا کے لیے توجہ کیا ہوتا جو سامنے آئے وہ جائے. اس کا مطلب ابو طالب کے تلوار کی بھی یہ خاصیت تھی کہ جو آیا وہ بچ نہ پایا. بچ نہ پایا. دیکھیں مجھے معلوم ہے کہ بھاؤ نگر مولا کائنات کی فضیلت بہت اچھے سے سنتا ہے. میں نے آپ کے چہرے کو دیکھ کے پکڑ لیا تھا. لیکن کمال یہ نہیں کہ صرف علی کی فضیلت سنو. محبت کا کمال یہ ہے کہ علی کے بابا کی فضیلت بھی سنو جس نے زمانے کو علی پال کے دیا ہے. زمانے کو علی پال کے دیا. آپ جتنا بولیں گے آپ اس لیول پہ سنیں گے میں یہاں جا کے سناؤں گا. آپ یہاں آ کے سنیں گے میں اور اوپر ہو جاؤں گا. کیونکہ اہل بیت کی عطا میں کمی تھوڑی ہے. بخدا سارے خطیب جمع ہو جائے قیامت تک ابو طالب کے فضائل پڑھیں. فضائل ختم نہیں ہوں گے. فضائل ختم نہیں ہو سکتے. فقرہ سنیے گا کیا قیمتی فقرہ ہے. کہ کمر میں محزم نامی تلوار. یہ سب لفظ کے معنی یاد رکھنا میرے بچوں. لطف آئے گا زندگی میں. جو آئے وہ جائے. کیا خوبصورت فقرہ ہے. جو آئے وہ جائے. محزم نامی تلوار یوں لگائے ہوئے بیٹھے ہوئے تلاوت فرما رہے ہیں. اتنے میں 2 سال کے عباس سامنے سے چلتے ہوئے آئے. 2 سال کے عباس سامنے سے چلتے ہوئے آئے. علی نے قرآن بند کیا. عباس کے چہرے کو دیکھ کے سورہ والشمس پڑھنا شروع کیا. نہیں خدا کے لیے توجہ کیا ہوتا عباس کے چہرے کو دیکھ کے سورہ والشمس پڑھنا شروع کیا. سرکار وفات 2 برس کی عمر ہے. قریب آئے آ کے اپنے بابا کے داہنی طرف بیٹھ گئے. داہنی طرف بیٹھ گئے. جو اردو تھوڑی بھی سمجھ لیتے ہیں ان کے لیے یہ فقرہ ہے. داہنی طرف بیٹھے بابا کی محزم نامی تلوار علی لگائے ہوئے تھے. عباس نے تلوار کے قبضے پہ قبضہ جمایا. بولا کرو. ہاں بتا دوں تمہیں کہ جناب سیدہ تمہاری شفاعت کریں گی نا. کوئی شک ہے؟ زور سے بولو. بی بی شفاعت کریں گی نا. لیکن یہ یاد رکھو جب بی بی سے میدان محشر میں پوچھا جائے گا ان گنہگاروں کی مجھ سمیت شفاعت کرنے کے لیے لائی کیا ہو تو بی بی مسکرا کے کہیں گی ان کی شفاعت کے لیے تو عباس کے 2 ہاتھ ہی کافی ہے. 2 ہاتھ ہی کافی ہے. سنیے گا فقرہ کتنا قیمتی ہے. یوں قبضے پہ قبضہ. یہ جو تلوار کا ہتھا ہوتا ہے نا اسے قبضہ کہتے ہیں. قبضے پہ قبضہ جمایا.
और जमाने के बाद का बाबा इसका काम क्या है। नहीं, कभी कभी गौर कर लिया करें जुमलों पे, बाबा इसका काम क्या है। पहले तो पूछना चाहिए इसका नाम क्या है। अबू तालिब का पोता नाम नहीं पूछ रहा है भाई। नौजवानों जरा सा जागना, काम पूछ रहा है। क्या सुनो मेरे लाल, ये मेरे बाबा इमरान की तलवार है। जब तक मेरा बाबा जिंदा रहा, किसी ने मोहम्मद की तरफ आंख उठा के नहीं देखा। सरकारे वफा या आज मुझे रोक ले कि मैं जुमला पूरा ना करूं, या इनके जहनों को इतना ऊंचा कर दे कि अली का फिक्रा सुन और समझ सके। क्या ये मेरे बाबा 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 अबू तालिब की तलवार है, इमरान की तलवार है। जब तक ये मेरे बाबा के साथ रही और मेरा बाबा जिंदा रहा, किसी ने मोहम्मद की तरफ आंख उठा के नहीं देखा। अब्बास, आज से ये तलवार तुम्हारी है। जब तक तुम जिंदा रहो, तुम्हारे मोहम्मद को। जब तक तुम जिंदा रहो, तुम्हारे मोहम्मद की तरफ, तुम्हारे मोहम्मद की तरफ कोई आंख उठा के ना देखे। उस दिन से अबू तालिब की तलवार हो गई अब्बास की। आए काश तवज्जो किया होता। अब भी नहीं समझे अब्बास का पहला चेहरा। भाई लुत्फ तो यही है, मैं दांत तो जहां चाहूं ले लूं, इतना हुनर तो दिया है। लेकिन मजलिस का कमाल यह है कि वो सफे सुनो जो नहीं सुना है, उन सफात की तिलावत की जाए ना जो नहीं सुना। अभी तो मैंने अबू तालिब शुरू किया है। अबू तालिब जमीन पे आके अबू तालिब नहीं बना है। अबू तालिब जमीन पे आके, ये देखो मेरे पास एक किताब है, इस किताब का नाम क्या पता है? हजरत अबू तालिब। सवाल है ये, नबी थे या वसी? जवाब दूंगा मैं आपको, तसल्ली बख्श जवाब दूंगा कि कौन थे अबू तालिब। हम मिंबर पे बैठ के अबू तालिब के ईमान पे रोशनी डालते हैं, और हमारे शिया भी कहते हैं आज ईमान अबू तालिब सुनाइए। मियां चराग ने भी कभी सूरज को रोशनी दी है? सुनिए कि रिवायत सुना रहा हूं आपको, ठीक है? खुदा की कसम इतनी कीमती रिवायत, जब खुदा ने दुनिया बनाई नहीं थी, कोई आया नहीं था, कोई आया नहीं था, न जमीन न जमान, न मकीन न मकान, बस यजदान और 14 का खानदान। न जमीन न जमान, न मकीन न मकान, बस यजदान और 14 का खानदान। दूसरा कोई था ही नहीं। उसके बाद इनके सदके में खुदा ने रूहें बनाई, जिस्म बनाए, फिर सारी रूहों को जमा किया। और जमा करने के बाद अबू तालिब की अजमत सुनने आए हो तो ये फिक्रा सुनना। जमा किया, जमा करने के बाद पूछा तमाम रूहों से, कोई है जो जमीन पे मेरा एक काम अंजाम दे? मेरा एक काम, मेरा एक काम। इतने ताज्जुब से मुझे क्यों देख रहे हो? खुदा ने कहा था तुम मेरा जिक्र करो, मैं तुम्हारा जिक्र करूंगा। तुम मेरा जिक्र करो, मैं तुम्हारा जिक्र करूंगा। हुसैन ने खुदा का जिक्र कर दिया, अब खुदा की जिम्मेदारी है हुसैन का जिक्र करे। लेकिन वो खुद आके करेगा नहीं, इसलिए उसने तुम्हें चुना। तुम्हें चुना तो तुम भी तो खुदा का एक काम कर रहे हो, तो अपने लिए ताज्जुब नहीं कर रहे हो। वहां पूछा कोई है जो जमीन पे जाके मेरा एक काम करे? सारी रूहें खामोश, माबूद तेरा काम बंदे करे? कहा कौन है जो जमीन पे मेरे मोहम्मद को पाले? खुदा के लिए बोलिएगा कौन है जो जमीन पे मेरे मोहम्मद को पाले? सब खामोश रहे,
सुनिए खुदा के लिए, जो सुन चुके उसमें क्या मजा है। मैं मोती रोलिए ना, अबू तालिब का नूर आगे बढ़ा, कहा महबूब मैं तेरा ये काम करूंगा, तेरे मोहम्मद को पालूंगा। जैसे ये कहा का फिर अबू तालिब मैं तुम्हें इनाम देता हूं। महबूब क्या इनाम देता है? का पहला इनाम जमीन पे तू मेरे मोहम्मद को पालेगा, कायनात तेरे अली का सनका खाएगी। नहीं नहीं, ताज्जुब अगर है तो चलो नहजुल बलागा पढ़ते, मजा तो तभी है ना। आओ नहजुल बलागा पढ़ते हैं, चलते हैं नहजुल बलागा का मुतालिया करते हैं। खुतबा नंबर 2, अल्लाह हू अकबर। दूसरे खुतबे में ये जो तुम बंदों की मिसाल अहले बैत से दे देते हो ना, दूसरा खुतबा पढ़ो नहजुल बलागा का। अमीर कायनात मिंबर से कहते ला युकासो बियाले मोहम्मद मिन हाज़िहिल उम्मा अहद ला युसाफा बिही मन जरत नेमतुहुम अलैहि अबदा। अली क्या कह रहे हैं सुनो, अली ने मिंबर से कहा ला युकासो बियाले मोहम्मद मिन हाज़िहिल उम्मा अहद। अली ने कहा खबरदार उम्मत में से किसी का गुमान हमारे मोहम्मद पे न करना। अली के बाद कोई दूसरा अली नहीं बन सकता भैया, याद रखना, दूसरा अली बन ही नहीं सकता। तुम कहोगे क्यों नहीं बन सकता भाई, दूसरा अली बनने के लिए दूसरा काबा बनाना पड़ेगा, दूसरी फातिमा बुलानी पड़ेगी। दूसरा अली बन ही नहीं सकता। क्या है कलमा मौला का? ला युकासो, आहिस्तगी से पढ़ता हूं, ला युकासो, ला युकासो बे आले मोहम्मदिन मिन हाज़िहिल उम्मा अहदुन। उम्मत में से किसी का कयास हम आले मोहम्मद पे ना करना। भावनगर वालों अगर इस जुमले का भाव दो तो फिर फिक्रा पढ़ूं। अली ने यह नहीं कहा कि हम 14 पे ना करना, अली ने कहा आले मोहम्मद पे ना करना। अब आले मोहम्मद में कौन है? अली अकबर पे ना करना, अब्बास पे ना करना, औन पे ना करना, मोहम्मद पे ना करना, कासिम पे ना करना, असगर पे ना करना, अब्दुल अजीम हसनी पे ना करना, शाह चराग पे ना करना, सैयद मोहम्मद पे ना करना। आइम्मा की जितनी औलाद है उनमें से किसी को तुम अपने से न मिलाना, हम और हैं तुम और हो। बगैर दलील के बात तो नहीं करते, आगे दलील दी, कहते ला यो सब्बा बहिम तुम हमारी बराबरी कैसे कर सकते हो। देखो अगर खंडक उतरे तो बोलना, इसलिए कि मैं हमेशा कहता हूं दिल में बात उतरे तो बोलो, दिल से उतरे तो ना बोलो। इसलिए कि अली की मवद्दत, अली की मवद्दत इधर देखना, अली की मवद्दत खुदा ने दिल, मेरी आंख बड़ी तेज है पता क्यों, महीने में एक बार खाके शिफा जरूर लगाता हूं। और हुक्म शरीयत का यह है कि जो आंखों में खाके शिफा लगाएगा उसके आंखों का नूर कभी खत्म नहीं होगा। यही तो हुसैन का कमाल है कि हुसैन की खाक भी नूर देती है। अरे मेरी बातों पे भरोसा ना हो, आयतुल्लाह बुरुजर्दी की हिस्ट्री उठा के देख लेना, इनके आंखों की रोशनी चली गई थी। एक दिन इनके कान में आवाज आई कि कुछ लोग मातम करके जा रहे हैं, मातम करते हुए जा रहे हैं। उन्होंने पलट के कहा अपने शागिर्दों से कौन जा रहे हैं? कहा हुसैन के मातमदार। कहा मुझे उनके पास ले चलो। उनके पास लेके गए, आजादारों ने जूतियां उतारी थी, उन्होंने झाड़ झाड़ के आजादारों के जूती की खाक आंख में लगाई। फिर कहते पूरी जिंदगी कभी रोशनी का भी शिकवा है कि यह मजलिसें लाइव क्यों नहीं चल रही और 2 बजे क्यों दिखाई जा रही है। देखिए कुछ चीजें हमारे मजहब में आसानी के तहत दाखिल हो गई
और वो आजादारी को नुकसान पहुंचा रही है। इसलिए कि नहीं कि ये कमेटी ने बंद किया, मैं हर जगह कहता हूं, मजलिस लोग घर पे बैठ के लाइव सुन रहे हैं। देखिए जो बीमार है वो एक अलग मसला है, लेकिन बीमार को चाहिए कि बच्चों के साथ आए। नहीं, जो नहीं बोले वो क्यों नहीं बोले? क्या तुमने अपने मौला की हदीस नहीं सुनी? मौला ने फरमाया जिक्रोना शिफाउन लिलस खामिल वाके, हमारा जिक्र लाइलाज बीमारियों की दवा है। जिक्र लाइलाज बीमारियों की दवा। हमारा जिक्र लाइलाज बीमारियों की दवा है। लाइलाज जिक्रोना शिफाउन, हमारा जिक्र शिफा है। तो फिर बीमारी घर बैठ के दूर नहीं होगी। काश तवज्जो किया होता। चलो एक और हदीस सुना देता हूं। रसूल फरमाते हैं मन जलसा मजलिसन औ तज़क्करा औ खदम अज़ा। रसूल फरमाते हैं जो मजलिस में आके बैठे, घर बैठ के ना सुने। भाई लफ्ज क्या है? जलसा मजलिसन, मजलिस में आके बैठे, औ तज़क्करा और जो सुने वो घर जाके सुनाए। भाई जो माए अपने बच्चों को भेजती है वो वापस वो सबक सुना करे जो उन्होंने मजलिस में सुना है। सुना है क्यों? क्योंकि ये तो अच्छी तरीके से जानते हो कि फातिमा मगरिब की बात मशरिक में सुन सकती थी, फिर भी जब हसन वापस आते थे तो पूछती थी बेटा ये बताओ नाना ने क्या सुनाया। पूछती थी या नहीं? यानी माओ को दर्स दे रही थी कि सिर्फ मजलिस भेजना काम नहीं है, जो मजलिस से सुन के आओ वो सुनाओ। आगे जलसा मजलिसन, ये याद रखिएगा, जो मजलिस में आके बैठे। कुछ लोग बाहर खड़े भी रहते, ये याद रखिए, मैदान महशर में भी वो वेटिंग में रहेंगे। पक्की बात बता रहा हूं, इसलिए कि तुम इस फर्श अज़ा की अहमियत नहीं समझते। मैंने किसी मजलिस में तकरीबन एक सवा घंटे सिर्फ फर्श अज़ा की अहमियत बताई थी कि ये अहमियत क्या है। तख्ते सुलेमान मंगा लो, उसे वो शरफ हासिल नहीं जो फर्श अज़ा, वो भी फटे हुए फर्श अज़ा की है। क्यों? क्योंकि जरूरी नहीं कि तख्ते सुलेमान पे फातिमा बैठे, लेकिन ये जरूरी है कि फर्श अज़ा पे सैयदा। कभी कभी जिंदगी ने साथ दिया तो तकरीबन 125 किताबें हैं मेरे पास सिर्फ आजादारी के ऊपर। सुनाऊंगा कि क्या है आजादारी। एक मजलिस में आके बैठे, कौन कह रहा है? मोहम्मद अरबी, जिनके लिए सूरह नजम ने कहा वमा यंतको अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन युहा, जिसके जबान पे वही का पहरा है, वो कुछ बोलता ही नहीं मगर वही बोलती है जो वही बोलती है। मोहम्मद कुछ नहीं बोलता मगर वही बोलता है जो वही बोलती है। वो कह रहा मन जला समझ ले सन औ तज़क्करा औ खदमा अहले नज़ा। खुदा की कसम क्या हदीस है, अरबईना मर्रतन अलल अर्श ज़ारन। जो एक बार मजलिस हुसैन में आके बैठे, मोहम्मद कहते हैं या मजलिस घर जाके सुनाए या आजादारों की खिदमत करे, उसने 40 मरतबा अर्श पे मेरी जियारत की अली के साथ। मैं तो तुम्हें एक एक फजीलत बता दूंगा। अजाए हुसैन में पानी पिलाने की फजीलत अलग, जिसे दुनिया शौक से लाती है ना, जम जम
भाई जमजम के माना ही है रुक रुक, फिर इसे चलाया किसने? जिसके माना ही है रुक रुक, जमजम के माना है रुक, चूंकि जमजम इस्माइल के बहुत जमाने बाद गायब हो गया था, इसे भी अबू तालिब के घराने ने ढूंढा है। ये तो आप सुनते रहते हैं, इसमें मजा क्या है? जो नहीं सुना वो सुनाता हूं। इस्माइल एड़ी रगड़ रहा था, रगड़ रहा था ना, तुम कहते हो ये इस्माइल का मौजदा है, एड़ी रगड़ के चश्मा जारी कर दिया, इस्माइल का मौजदा नहीं है। जब इस्माइल की अम्मा सफा और मरवा के भी चक्कर लगा लगा के थक गई ना और पानी नहीं मिला, बेटे की जान नहो लगा गई, तो उसने रेदा को उठा के कहा, इलाही ए मेरे अल्लाह, तुझे हुसैन की चश्मा नाम है हुसैन में जारी हुआ। ये चश्मा नाम है हुसैन पे जारी हुआ, वास्ता दिया था, मेरे अल्लाह तुझे हुसैन की प्यास का वास्ता, तब यह चश्मा जारी हुआ। तो भाई साहब सिर्फ इस्माइल एड़ी रगड़ रहे थे, अगर एड़ी रगड़ने से चश्मा जारी हो जाता तो बहुत पहले हो चुका होता, ये सात मर्तबा इधर और उधर के चक्कर न लगते। भाई काश तवज्जो किया होता, इसीलिए किताब का एक जुमला सुना दे रहा हूं, सुन लो, जैसे कबूल करना हो कबूल करना। बीबी ने वसीयत किया था, किताब अकीला बनी हाशिम के अंदर ये फिक्रा लिखा हुआ है, बीबी सैयदा ने वसीयत किया था, या अली कभी फदक अगर वापस मिले तो जितना हुसैन को दीजिएगा, हसन को दीजिएगा, उतना ही अब्बास को दीजिएगा, जितना हसन हुसैन को दीजिएगा उतने ही अब्बास को दीजिएगा। ये मीरास देना बता रहा है कि सिर्फ बेटा होना नहीं है, बेटा है। जब अली का वक्त आखिर आया ना, वक्त आखिर राज की बात है, कहा बेटा फदक तो वापस मिला नहीं, लेकिन चूंकि तेरी मां ने वसीयत की थी, नहीं अगर बात पहली बार सुना हो तो बोल देना, तेरी मां ने वसीयत की थी, इसलिए तेरी मां का एक महल पानी भी है, आज से अली तुझे उसका हाकिम बनाता है। इसीलिए हजरत अब्बास का एक लकब है सैयदिल मां, पानी का सरदार, पानी का मालिक। इसीलिए उलमा ने लिखा है कि अगर कभी बयाबान में फंस जाओ, पानी ना मिले, तो खिजर से मांगो, और खिजर को आने में देर हो तो अब्बास से मांग लो। बड़ी फजीलत है। तो अबू तालिब अब्बास का पहला चेहरा है। आज दिल चाह रहा है कि दोनों की एक एक फजीलत पढूं। तो वहां उसने जमा किया, कहा कोई है कहा मैं पालूंगा, कहा इनाम ये दूंगा, इनाम ये दूंगा, इनाम ये दूंगा कि तू मोहम्मद को खिलाएगा, फिर सारी दुनिया अली का सदका खाएगी, अली का सदका खाएगी, सदका खाएगी। और यही दलील तो अली ने दी है कि ला यो सबबहिम मन जरत नेमतोहुम अलैहि अबदा, वो हमारी बराबरी कैसे कर सकता है जो हमारा सदका खा रहा है, वो हमारी बराबरी कैसे कर सकता है, हम दीन के सुतून हैं, अहले बैत दीन के सुतून हैं, इन्हें हटा दोगे तो दीन गिर जाएगा, इन्हें हटा दोगे तो दीन गिर जाएगा, कोई काम वाम आने वाला नहीं है, ना दुनिया में ना आखिरत में ना कब्र के अंदर। यहां अली की फजीलत पे बोला करो, ताकि जब कब्र में कुछ बोल ना सको तो अली तुम्हारे लिए बोले। अली के अलावा कोई बचाने बचाने वाला है नहीं, ये पक्की बात, गांठ बांध लो, हां गिरा बांध लो, अली के अलावा कोई इमदाद नहीं करेगा।
अली नबियों की भी इमदाद करता है, अली वलियों की भी इमदाद करता है, अली तुम्हारी भी इमदाद करेगा। बस जरा खुश होके इसके घराने की फजीलत सुन लो तवज्जो के साथ। तो क्या पहला इनाम तो यह दूंगा कि तू मोहम्मद को खिलाएगा, कायनात को तेरे बेटे का सदका खिलाऊंगा। का माबूद दूसरा इनाम का मेरा घर तेरा हो जाएगा। सुन लेना। अच्छा मफाती खोलना, आखिरी इमाम की जियारत है, पता है उसमें एक टुकड़ा है, पता है उस पे सलाम जो हिजाब के नीचे पलता रहा। अब आप तक बात नहीं पहुंची तो इसमें शाहिद रिजवी का कसूर नहीं। उस पे सलाम जो हिजाब के नीचे पलता रहा, आखिरी इमाम की जियारत में हिजाब के नीचे पलता रहा, यह भी इनाम में दिया था खुदा ने। जाओ तारीख की छोटी किताब का हवाला दे रहा हूं, नुकुश इस्मत जीशान हैदर जवादी ने लिखी है, उसमें इमाम जमाना का हिस्सा पढ़ लेना। उसमें लिखा हुआ कि जब मेरा आखिरी इमाम पैदा हुआ, थोड़ी देर बाद एक सफेद रंग की शय मौला को झूले से उठा ले गई, पूरे घर में भगदड़ मच गई। क्या आखिरी इमाम गए तो कहां गए, लोग भागे हुए हसन अस्करी के पास आए, मौला बच्चा कहां गया, मौला ने मुस्कुरा के कहा जहां से आया था। जहां से आया था, फिर इमाम का ज्यादातर बचपना वहां गुजरा। काश तवज्जो किया होता, ये इनाम भी अबू तालिब को वही मिला था कि तुम मोहम्मद को पालोगे और तेरे खून का आखिरी मोहम्मद मैं पालूंगा। आखिरी आखिरी कतरा मैं पालूंगा, इसीलिए हजरत की परवरिश वहां हुई है ज्यादा। हर रोज सफेद रंग का नूर लेके चला जाता था। कभी अहले बैत की जियारतों को पढ़िए, फजीलतें छुपी हुई हैं, अजीम फजीलतें हैं जियारतों में। कभी जियारत अमीनुल्लाह पढ़िए, कभी रजब वाली जियारत पढ़िए, कभी शाबान वाली मुनाजात पढ़िए, कभी जियारत मुतलका पढ़िए, कभी जियारत वारिसा पढ़िए। हर जगह फजीलतें अहले बैत है, हर जगह फजीलतें अहले बैत है। अबू तालिब की जियारत पढ़ लीजिए, अबू तालिब की जियारत पढ़ लीजिए, आपको पता चल जाएगा। दुनिया कहती है नौज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक के ईमान पे दलील दीजिए। अच्छा बताइए अबू तालिब के ईमान पे हम दलील दे तो क्या दें? कोई दलील है अबू तालिब के शायाने शान? आप बताएं, अगर दिन में भावनगर में 12 या 1 बजे 2 बजे मैं मौलवी होके चिराग लेके निकलूं, तो पूरा भावनगर आजादार हुसैन कमेटी को कहेगा किसे बुला लिया भाई, इसका दिमागी तवाजुन ही ठीक नहीं है, दिन में चिराग लेके निकला है। तो अबू तालिब के ईमान पे हम जैसा अगर कलाम करे तो यह ऐसे ही है जैसे सूरज को चिराग दिखाना। अरे बात करनी है तो अबू तालिब के मनसब पे कीजिए ना, अबू तालिब की शान पे कीजिए कि जो सूरे में अबू तालिब का तस्करा है उसकी शान छठे इमाम ने यह बताई है कि अगर तालिब इल्म पढ़ेगा तो मेमोरी मजबूत हो जाएगी। काश तवज्जो किया होता। इसकी तीसरी और चौथी फजीलत यह है, छठे इमाम फरमाते हैं कि अगर कोई सूरह जुहा पढ़ेगा रिस्क का बंद दरवाजा खुल जाएगा। कोई बात नहीं, मुझे बखुदा बड़े मजबूत कलेजे का खतीब हूं, आपकी खामोशी मेरे इरादे को हिला नहीं सकती है। इसलिए कि अली का जिक्र इसके लिए थोड़ी है कि सारा मजमा बोले, ये तो पहले ही दिन रसूल ने अम्मार से कह दिया था, अम्मार अगर सारी
अली के साथ है। ये खुदा की कसम, आप अपना नुकसान कर रहे हैं, मैं तो किताबें चाटता ही आपके लिए हूं। कुछ लोगों ने कहा सरकार पहली बार सुना कि इमाम हुसैन की हुकूमत रजत में 40,000 साल होगी। नहीं, अभी मैंने पूरा सुनाया ही कहां। देखो ये किताब है रजत, और मोहम्मद ने फरमाया जिसका ईमान रजत पे ना हो उसका ईमान मुकम्मल नहीं। भाई कमाल इसमें नहीं है, इसके सफा नंबर 219 से सुनाने लगा हूं। अब मुझे देखना है कौन कौन अली का नमक खा के अली के सामने दुम हिलाता है। इसलिए कि दो मिजाज के लोग तो पड़े हुए हैं ना, एक अली का खा के अली पे गुर्रा रहे, जबकि खुदा की कसम क्यू टीवी पे भी एक रबी अव्वल से इतनी बड़ी दाढ़ी वाले पढ़ना शुरू कर देते हैं, तेरा खावा में तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह, तेरा मिलाद मैं क्यों ना मनावा। अच्छा ये नाद भी बड़ी अजीब अजीब है, जब से इन्होंने अबू तालिब से रिश्ता तोड़ा है नाद कहने का सलीका ही खत्म हो गया, क्योंकि कायनात में पहली नात ही अबू तालिब ने कही है। कुछ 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 नात के मिसरे सुना दूं, दो मिसरे ये सुनाए, तेरा खावा में तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह, बल्कि लहजा अगर पकड़ लेते हो तो सुनाता हूं, तेरा खावा में तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह, तेरा मीलाद मैं क्यों ना मनावा या रसूल अल्लाह। दूसरी नात पढ़ते हैं, इतनी बड़ी दाढ़ी, अच्छी खासी मोच, मर्दों वाला चेहरा, पढ़ते क्या पिछड़ा पता है, जाऊंगी बन के जोगन सरकार की गली में। अरे भाई एक बार आईना देख लो पढ़ने से पहले, तुम जोगन नहीं हो जोगी हो। तो खुदा की कसम झूम झूम के, और सारे पढ़ते हैं क्यू आर पे, इसके क्यू टीवी पे, ARY पे, सब पे पढ़ा जाता है कि तेरा खावा में तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह, तेरा मिलाद क्यों ना मनावा या रसूल अल्लाह। चलो 1400 साल बाद तुम्हारे पास इतनी अकल तो आई कि तुमने कह दिया कि जिसका खाओ उसी के गीत गाओ, तो जाके मोहम्मद से भी तो पूछो 16 बरस किसका। लिखा है, जूम करना हो तो कर लीजिएगा, लेकिन मेरे हिस्से की दाद कजा नहीं होनी चाहिए। हाँ दाद मेरा हक है, मैं शिया मजहब पे हूं, शिया मजहब के मसले की किताब में लिखा है मजदूर का पसीना सूखने से पहले मजदूरी दे दो। मैं इस घराने का नौकर हूं, मजदूर हूं। यह किताब उठाया हुआ यहां दिखा रहा हूं, तुम तो इसी पे ताजुब, ये तो अंडरलाइन है ना, यहां लिखा है तुम इसी पे ताजुब कर रहे हो कि 40,000 साल हुसैन की हुकूमत होगी। अरे सुनो, यहां लिखा उससे पहले 44,000 साल अली की हुकूमत होगी।
पीछे वालों आवाज पहुंच रही है तो थोड़ा सा जुड़ जाना, तुम कितने खुश नसीब हो गए, कभी सलमान के साथ कभी अबू जर के साथ, अब अगर हाथ नहीं उठा तो तुम जिम्मेदार, कभी सलमान के साथ कभी अबू जर के साथ कभी मालिक के अश्तर के साथ और कभी मुख्तार के साथ। कभी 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 सलमान के साथ, कभी अबू जर के साथ, कभी मिकदाद के साथ, कभी अम्मार के साथ, कभी अबू सईद खुदरी के साथ, कभी अबू दरदा के साथ, कभी मीसम के साथ, कभी कंबर के साथ, कभी अश्तर के साथ, कभी अश्तर के साथ, कभी हुज़ैफ़ा यमान के साथ, कभी अबू बसीर के साथ, कभी हैसम के साथ। किस किस का साथ तुम्हें मिलेगा? सलमान के साथ तुम बैठोगे यार, खुश हुआ करो, इसलिए कि जो बंदा अहले बैत की फजीलत पे खुश नहीं होता उसकी जिंदगी में खुशी नहीं आती है, खुशी नहीं आती है। ये जनाब सलमान का क्या कायदा था बताऊं तुम्हें, किताब का नाम है अल जवाहिर, उसके अंदर लिखा है कि सलमान जब भी अली की फजीलत सुनते थे तड़प के खड़े हो जाते थे, तड़प के खड़े हो जाते थे। सलमान जाग रहे हो ना, तो फिक्रा सुनना, तुमने तो शायद ये फिक्रा सुन भी रखा है, जवाहिर में लिखा है, हवाला वहां नहीं दिया था, हवाला यहां दे रहा हूं, जवाहिर में लिखा है कि सलमान तड़प के खड़े हो जाते थे। एक मुनाफिक ने पूछा, सलमान चक्कर क्या है, अली की फजीलत पे बार बार खड़े हो जाते हो? मुस्कुरा के सलमान ने झिड़की दी, क्या सुन, गर्म खून बैठने ही नहीं देता। नहीं नहीं देती। तो अभी तो एक जुमला सुनाया मैंने, सफा नंबर 219 से क्या लिखा, 44,000 साल। मेरे अमीर, मेरी सरकार है, गालिब अला कुल गालिब, है मतलूब अला कुल तालिब, है फातिमा के शौहर, है अबू तालिब के बेटे, ए खदीजा के दामाद। मैं इस जुमले का सवाब इनके ही हवाले कर रहा हूं, किताब में लिखा है, आंखें बंद कर ली, गाजी का परचम पकड़ के कह रहा हूं, 44,000 साल अली की हुकूमतों की अगर लगे तोहफा है तो भी कबूल करना, 44,000 साल अली की हुकूमत होगी जिसमें से 40 साल काकिले फातिमा पे लानत हो। किताब का नाम ही इरफाने अबू तालिब है, इसमें से एक फिक्रा कहने लगा हूं, तुम्हारे मौला के पास इसी किसी ने आके कहा, मेरे मौला ये बताइए, मैंने सुना है अबू तालिब काफिर थे, इमाम ने कहा जिससे सुना वो काफिर था। इतना सा भी शक नहीं करना। ईरान में अब्दुल अजीम हसनी की खबर है ना, ये हसनी भी है हुसैनी भी है, इन्होंने 8वें इमाम को खत लिखा, इस किताब में वो खत मौजूद है, मौला रजा मैंने सुना है लोग कहते हैं कि अबू तालिब काफिर थे, जहन्नम में जाएंगे। इमाम ने पलट के उसी खत में जवाब दिया, याद रखो जो ये अकीदा रखेगा वो जहन्नमी है।
तुम्हारे अली ने क्या कहा था बताए? मैदान जंग में अली तलवार पे साइकिल कर रहे थे कि किसी ने कहा या अली आपका बाबा काफिर है, अली ने पलट के कहा अपने बाप की फिक्र कर मेरी छोड़। अल्हम्दुलिल्लाह, खुदा करे तुम सब आखिरी इमाम के सिपाही बन जाओ। यही दुआ दे सकता हूँ मैं तुम्हें मिंबर से, इससे बड़ी दुआ नहीं। लेकिन पहले जाके दुनिया में जो सिपाही बनते हैं ना उनके ऊपर लिखी गई किताब पढ़ लो, सुस्त आदमी सिपाही नहीं बनता। ज्यादा सोने वाला सिपाही नहीं बन सकता है। बेमौत मारा जाएगा, गरीब बना भी दिया जाए तो बेमौत मारा जाएगा। रहे रहे खो जाने वाला, बैठे यहां हैं। खुदा की कसम कुछ लोग अहले बैत की फजीलत ऐसे सुनते हैं जैसे इल्म के खालाजात भाई हों। पूरी फजीलत गुजर जाएगी। देखिए यकीनन चुप रहना बहुत अच्छी बात है, मैं मेंबर से कह रहा हूं, सरकार के अलम को पकड़ के कह रहा हूं, चुप रहना अच्छी बात है। मासूम ने फरमाया गुनाह की 70 किस्में जबान से होती है। हजरत सलमान से एक लंबे कद के पस्त आदमी ने पूछ लिया सलमान कितना बोलना चाहिए कितना चुप रहना चाहिए, सलमान ने कहा गुनाह की 70 किस्में जबान से होती हैं, इंसान को सारी जिंदगी चुप रहना चाहिए। अभी सलमान कह ही रहे थे कि सामने से अली गुजरे, सलमान ने कहा मगर बात अली की हो। हजार साल अली की हुकूमत होगी, उसके बाद 40,000 साल हुसैन की होगी। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। एक जुमला पढ़ देता हूं, रौजतुल मजलूमीन में लिखा है एक हदीस निगाहों के सामने से गुजरी, तबीयत खुश हो गई, रात की नींद उड़ गई। अल्लाह की कसम मेरे भाई को फोन करके पूछना, छोटे भाई को हाथ में रौजतुल मजलूमीन किताब थी और मैं घर में यहां से वहां वहां से यहां यहां से वहां, 3 बज रहे थे रात के, आंख खुली मेरे छोटे भाई की, भाई जान क्या हो गया है? मैंने कहा कुछ हुआ नहीं, कुछ मिल गया है। गंभीर बन के अहले बैत के फजाइल ना सुना करो, सलमान मिजाज बन के सुना करो। मैंने कहा कुछ मिल गया है मेरे करीब आए भाई, क्या मिला है? कहा पहले कहा, मैंने कहा 7 बार दुरूद भेजो फिर सुनाता हूं। जब उसने दुरूद भेज लिया मैंने कहा देखो किताब में लिखा है कि जिस इमाम ने जहां जाने की ख्वाहिश की होगी रजत में उस इमाम को वहीं भेजा जाएगा। मेरे हुसैन तेरा शुक्रिया, तुमने किसी जगह जाने की ख्वाहिश नहीं की, मुझे हिंद जाना है। मुर्दाबाद, लानत बेशुमार। हर बंदा अपने बराबर वाले को जगाए, क्या है हदीस? जिस इमाम ने जहां जाने की ख्वाहिश की होगी रजात में उसे वहीं भेजा जाएगा। सर उठाओ, वहीं भेजा जाएगा। तो हुसैन ने कहा मुझे हिंद जाना है।
अरे पीछे वालों जरा बोलो, मुझे हिंद जाना है तो फिर शाहिद रिजवी को गरीबान चाक करके यह जुमला पढ़ लेने दो। भावनगर वालों, जहां सरदार जाएगा वही अलमदार जाएगा। तो तयशुदा है ना कि जहां सरदार जाएगा। अब आहिस्तगी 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 जीते रहो, मौला तुम्हें सलामत रखे। आहिस्तगी से एक जुमला पढ़ रहा हूं, जहां सरदार जाएगा वहीं अलमदार जाएगा, और जहां अलमदार जाएगा वहीं लश्करे जर्रार जाएगा। जो बोल रहे हैं वो क्यों बोल रहे हैं मुझे नहीं पता, जो चुप है वो क्यों चुप है ये भी नहीं मालूम, लेकिन फितरा तो कहूंगा जहां सरदार जाएगा वहीं अलमदार जाएगा, और जहां अलमदार जाएगा वहीं लश्करे जर्रार जाएगा। और ये तो ज़ैनब ने अली से कह दिया था जहां हुसैन जाएगा। जहां जहां हुसैन जाएगा, वो मेरा ही निकाला हुआ जुमला है जो अक्सर मिंबर से पढ़ा जाता है, आज मुझसे भी सुन लीजिए। अगर चाहते हो कि तुम्हारी बेटियां तलाक से बचे तो उनके मेहर में करबला की जियारत रखो। अगर चाहते हो तुम्हारी बेटियां तलाक से बचे तो उनके मेहर में जियारत करबला रखो। शाहिद रिजवी दलील तो देते जाओ किताब के साथ, किताब का नाम अकीला बनी हाशिम, उसमें यह लिखा हुआ है कि मौलाए कायनात आए जैनब के पास, का जैनब तुम्हारे मेहर क्या करार दूं, का मैं अबू तुराब की बेटी हूं, अमीरुल मोमिनीन की बेटी हूं, कायनात के सरदार की बेटी हूं, जो और लड़कियों का मेहर होता है वो जैनब का नहीं होगा, का फिर क्या रखूं, का हुसैन के चेहरे की जियारत। अगर जैनब की मेहर हुसैन के चेहरे की जियारत हो सकती है तो हमारी बेटियों और बहनों की मेहर करबलाए मोहल्ला की जियारत क्यों नहीं हो सकती। सोचो क्या खूबसूरत माहौल होगा जब जौजा की पेशानी दरे नजफ पे होगी। यार ये तो वसायलु शिया में लिखा है, आंखें फाड़ के इस हदीस को सुनो। शेख हुर्रे आमली ने अपनी किताब में लिखा है कि अपने बच्चे को पहली गजा फुरात का पानी और खाके करबला दो। तुम्हारे मौला से पूछा गया क्यों, क्या सारी दुनिया पे ईमान हो सकती है, ये ईमान पे रहेगा। तहन्नु औलादकुम बितुर्बतिल हुसैन, अपने बच्चे को खाके शिफा। लेकिन कभी अगर इस पर बहस की तो फिर बताऊंगा कि खाके शिफा हम लोग जाते हैं ले आते हैं, जाते हैं ले आते हैं। इंसाफ से बताइए, मैं भावनगर आया, किसी ने मुझे घर पे बुलाया खाना खाने के लिए, और मैं खाने के बाद प्लेट भी बैग में रख लूं, दुनिया कहेगी ना किबला खाने की इजाजत थी। देखिए मैं दावत रखने के लिए नहीं कह रहा हूं, डरिए मत, मिसाल दे रहा हूं, प्लेट रखने की इजाजत, करबला तुम्हें जाने की इजाजत है, मिट्टी लाने की नहीं है, क्योंकि करबला किसी की जागीर है और जागीरदार का नाम अली अकबर है। ये करबला की जमीन जो हैबा की है ना सरकार अली अकबर के नाम, किवाले में जो नाम है अली अकबर का है, तोहफे में दी है बनू असद वाले को, लेकिन शर्तों के साथ। इसीलिए कामिलु ज़ियारात में लिखा है कि जब खाके शिफा उठाओ तो उससे पहले यह दुआ पढ़ लो ताकि अली अकबर इजाजत दे दें। चोरी की चीजें लेके आओगे तो शिफा कहां से मिलेगी। अभी तक जो ले आए नहीं मालूम था, कोई मसला नहीं, लेकिन देखो जब कोई जगह जाते हो तो वहां के बारे में पहले पता करते हो। करबला जाओ तो पहले करबला की मारिफत पैदा करो। करबला घूमने की जगह थोड़ी है भाई, क्या शरफ तुम्हें मिलता है पता है।
कामिल ज़ियारात में ये लिखा है, इमाम की हदीस मैंने इन आंखों से पढ़ी, रोशनी चली जाए अगर गलत पढ़ूं। यही कहा इमाम ने कि रोजे अरफा यानी हज वाले दिन अल्लाह हाजियों से पहले करबलाई को देखता है। मौला से पूछा गया, मौला हाजियों से पहले करबला वालों को देखता है? इमाम ने कहा हाँ, क्योंकि हाजियों में हलाल ज़ादे भी है, हराम ज़ादे भी है, लेकिन करबला वही जाएगा। समेट ली मैंने बात। ये मरहला क्या है? किसी छोटी जमीन का नाम है? जाओ तलाश कर लो, कायनात में वाहिद जमीन है जिसकी जियारत लिखी है। हमेशा जियारत होती है जो कब्र में सो रहा है उसकी, लेकिन इस जमीन की भी जियारत है। पहला फिक्रा तुम जैसे चाहो सुनो, ऐ अल्लाह की जमीन तुझ पे सलाम। नहीं हुसैनियों जरा सर उठाओ, मैं तो हूं नशे में इस फिक्रे को पढ़ के, पता नहीं तुम पे तारी हुआ या नहीं। ऐ अल्लाह की जमीन तुझ पे सलाम, कमाल है खरीदी हुसैन ने हुई अल्लाह की। छेड़ा करो पढ़ने वालों को ताकि राज निकले। ऐ अल्लाह की जमीन तुझ पे सलाम, खरीदा हुसैन ने, ते खुदा को दिया, फिर खुदा किसी का उधार तो रखता नहीं। भाई जाओ देखो ना, खुदा की कसम किताबें भरी पड़ी हैं, मैं तो नहीं कह रहा हूं ना, पलट के खुदा की कसम, खुदा की कसम, खुदा की कसम, जब हुसैन की जमीन ले ली ना तो कहा जा हुसैन मैंने भी एक कमाल कर ही देना है। आज से मोहल्ला सिर्फ दो होंगे, यार शे मोहल्ला या करबला। इस जमीन की जियारत, इस जमीन की मारिफत हासिल करो। कमाल ये नहीं कि इमाम तक पहुंच जाओ, कमाल ये है कि इमाम की मारिफत हासिल करो। और जरूरी नहीं मियां कि मारिफत आंख वालों को मिले। अबू बसीर पैदाइशी अंधे, नाम है अबू बसीर देखने वालों का अब्बा। ये हैं अबू बसीर, मौला की 20,000 हदीसें याद हैं बगैर आंख के, इतना शार्प माइंड था। और इसी पे लोग ताज्जुब कर रहे हैं, जाबिर जौफी को 70,000 हदीसें अली की याद थी। इतनी 70,000, और ऐसे बहुत से चाहने वाले हैं। तुमसे चार फजीलत हजम नहीं होती। ये कहां से पढ़ दिया, ये कहां से पढ़ दिया? हम तो 70 साल के हो गए, आज तक नहीं सुना मियां। 70 क्या, 70,000 में भी अली के फजाइल से मरते नहीं आए। इनके अब्बा के बारे में मैंने वाकया पढ़ा खुद अपनी आंखों से, कि शाम से वापस आ रहे थे, जो तिजारती दस्ता था वो प्यास से मरा जा रहा था। सब ने कहा अबू तालिब हम मरे, अबू तालिब के होते हुए, आज तवज्जो किया होता, सबने कहा अबू तालिब हम मरे, का मेरे होते हुए, का प्यास लगी है, पानी नहीं है, जान लबों को आ गई है। तो ये रावी जो है इसके सलमान है, क्योंकि सलमान से एक शख्स बयान कर रहा था अबू तालिब के बारे में, बस अबू तालिब ने नैजा निकाला, अपने घोड़े के पैर के पास मारा, ताजा चश्मा जारी हुआ। अब बयान करने वाला जो बयान करता है, कहता हम तो अलग अलग मिजाज के लोग थे, हम पानी पीते पीते चश्मे से सोच रहे थे कि काश शरबत मिलता, अब जो घूंट मारी तो शरबत। ये घराना देखो, एक पक्की और सच्ची और अच्छी बात बताऊं, देखो मेरा काम है अगली बार बुलाओ ना बुलाओ हक पढ़ूंगा चला जाऊंगा, इसलिए कि अली की फजीलत इसलिए नहीं पढ़ता कि कोई बैठ के सुने। अली की फजीलत पढ़ के अपने कंधे को थपथपाता हूं, जीते रहो।
खुदा की कसम कभी कभी तो फजीलत पढ़ के यूं थपथपा के कहता हूं, शाहिद खुदा का शुक्र अदा कर तेरी अम्मा शरीफ है। इसलिए कि ये मां की शराफत से मिलता है। जब सारा जमाना मुखालिफ हो जाएगा मैं अली छोड़ दूंगा, बिल्कुल नहीं। लेकिन ये भी याद रखना, अली की सारी फजीलत पढ़ूंगा कभी अल्लाह नहीं मानूंगा। इसलिए जो अली को अल्लाह सोचे माने जाने काफिर है, और जो अली को अपने जैसा माने वो डबल काफिर है। डबल काफिर है। जहां अली ने रोक दिया वहां रुक जाओ। मैं तो तुम्हें वो फजीलत है सरकारे अबू तालिब की से सुना दूं। पता है ये किताब है दीवाने अबू तालिब, इसका मुतालिया कर रहा था अभी तक, जो मैंने निकाला है 100 आयतें अबू तालिब ने अपने शेर में पहले लिखा है, खुदा ने बाद में भेजा। 100 आयतें अबू तालिब ने अपने शेर में पहले लिख दिया है, खुदा ने कोई तब्दीली भी ना की। तुम्हें पता है सूरह तब्बत यदा जहां से शुरू है, तब्बत यदा अभी लहब, ये अबू तालिब ने इस शेर में लिखा है, और खुदा ने कहा अबू तालिब तूने कह दिया तो बदलेगा नहीं। अगर बहस करनी ईमान पे क्यों बहस करते हो भाई? चलो आ मैं तुम्हें बताता हूं हदीस, तो ये सुनिए बस, आखिरी बात ये सुनी है ना हदीस में कि जमीन कभी भी हुज्जत से खाली नहीं होगी, अगर हुई तो जमीन अपनी आबादियों समेत खत्म हो जाएगी। तो बताओ जब ईसा आसमान पे चले गए, मोहम्मद आए नहीं, तो हुज्जत है कौन? पीछे वाले बताओ हुज्जत है कौन? मैं ईमान उमान पे दलील नहीं दूंगा, इसलिए कि अबू तालिब कुल्ले ईमान का भी अब्बा है, कुल्ले ईमान का बाप है अबू तालिब, उसके ईमान पे दलील दूं। तो हुआ क्या, जल्दी से बताने लगा हूं, मोहम्मद का रिश्ता तय हुआ खदीजा के साथ। खदीजा वो बीवी है जिसके घर रसूल बारात लेके गए हैं, बकिया सब तो आप बेहतर जानते हैं। एक है खदीजा जिसके घर बारात लेके गए हैं, बारात भी कैसे चली, बनू हाशिम की बरहना तलवार, पूरी एक मजलिस चाहिए सिर्फ मोहम्मद के बारात के लिए, बरहना तलवार लिए हुए कि इतने में मोहम्मद की जगह अबू लहब यूं उचक के बैठ गया, खदीजा ने जो कुर्सी रखी थी ना वहां पे बैठ गया हजरत अबू तालिब, अब्बास का पहला चेहरा। अब तुमने हकी जुमले का अदा किया है, अब्बास का पहला चेहरा। यूं आगे बढ़ा, अबू लहब को कमर के पटके से पकड़ा और जमीन पे पटका, तलवार निकाली, हमजा ने पकड़ा, भाई अभी छोड़ दीजिए, कहा हमजा छोड़ दो, मैं इसे अभी कत्ल करके मोहम्मद का सदका। आखिरी जुमला जो कहा था ना वो सुनाने लगा हूं, क्या कहा, मोहम्मद का सदका। अब जो मोहम्मद दूल्हा बने थे ना, हजरत अबू तालिब ने कहा, अबू तालिब ने कहा संदूक लाओ, तालिब संदूक लाओ। संदूक लाया गया, संदूक खोला, यूसुफ की रिदा, इब्राहिम की कमीज, इस्माइल का मामा, दाऊद की जरा, मूसा का पटका, ये सारी चीजें निकाली, मोहम्मद को पहनाई। अरे भाई साहब दूल्हा नया था सामान पुराना, काश तवज्जो किया होता। लेकिन मैंने तारीख पढ़ा तो उसमें लिखा था कि ये नबियों के इस्तेमाल की निजी चीजें हैं, निजी चीजें हैं, और ये सारी चीज वारिस को मिलती है। अबू तालिब बाजार से नहीं लाए, नबियों के वारिस है। बाजार से नहीं लाए। जिस जुमले के लिए मैंने इतनी बात सुनाई वो जुमला सुन लीजिए, अब्बास का पहला चेहरा पटके से पकड़ा और जमीन पे पटका। देखो खतीब के जुमलों की कदर नहीं करोगे ना मजा नहीं आएगा।
मैंने खुदा की कसम अभी अपने खिताबत के जौहर दिखाए नहीं है, उन्हीं जौहरों में से एक जौहर जंगे सिफीन के हालात पढ़ते हुए मैं अक्सर पढ़ता हूँ। सोचो तो कभी क्या खूबसूरत लम्हा होता होगा मैदान सिफीन में, जब मालिक का मालिक मालिक को मालिक कहता होगा, मालिक अश्तर। अब जुमला समझ लो कितना खूबसूरत लम्हा होता होगा जब मालिक का मालिक मालिक को मालिक कहता होगा और मालिक हाथ जोड़ के कहता होगा जी मालिक। ये हुनर बहुत अच्छी तरीके से आता है मुझे, लेकिन जो तारीख पेश कर रहा हूं वो सुनो। अबू तालिब ने क्या कहा, आज इसे ज़िबा करके अपने मोहम्मद का सदका उतार दूं। भाई तुम भूल गए हो, मैं नहीं भूला। मनाकिब-ए-सआदत में ये जुमला लिखा हुआ है कि जैसे ही हाजी अपने हराम में खंजर छुपा के आए, अब्बास काबे की छत पे गए, हुसैन की तरफ देख के कहा, आका इजाजत दीजिए, मीना से पहले यही ज़िबा। मीना में कुर्बानियां बाद में होंगी, मैं इन्हें यहीं ज़िबा कर दूंगा। अबू तालिब चेहरे अव्वल है अब्बास का, करबला में जो जंग लड़ी है ना उसी तलवार से लड़ी थी। तुम सलमान मख्तल की किताब लिए हुए थे ना हाथ में, मख्तल हजरत अब्बास, मैंने कालूपुर गुजरात में सुनाया था, तुम्हें याद होगा कि मजमा और सरखेज में भी ये फिक्रा सुनाया। मजमा घुटनों के बल खड़ा था, मैं दाद नहीं मांग रहा, हक अदा करना, ये तलवार महजम अबू तालिब की थी, अबू तालिब की थी, अबू तालिब की थी, हाथ में आई अब्बास के, इसी से अब्बास करबला लेके आए थे। लेकिन जब मैंने पढ़ा तो पता क्या चला, ये तलवार महजम हिंद से बन के गई थी। बड़ी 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 तारीखें हैं भाई, क्या क्या बातें पढ़ूं और क्या क्या छोड़ दूं। बड़ी तारीख है, यहां से बन के गई थी, इसीलिए हजरत अब्बास ने कहा था, अगर आका रजस का जुमला है, अगर आका अभी आओगे, अभी के अभी दिखाऊंगा, अगर मेरा आका हुसैन मुझे इजाजत दे दे, मैं तुम्हें हिंद की तलवार से इतना मारूंगा। आखिरी इमाम के लश्करी हो आपसे लेके वो चेयर पे बैठे हुए जितने चेयरमैन हैं, और उधर तक जहां तक मैं देख सकता हूं, सब सुने ये फिक्रा। क्या जुमला कहा है अब्बास ने, अगर मेरा आका मुझे इजाजत दे देता, मैं हिंद की तलवार से तुम्हें यहां इतना मारता कि फिर तुम्हारी कोई औलाद किसी इमाम के सामने। यह है सरकार वफा का फिक्रा। तो ज़िमनन मैंने सुना दिया तुम्हें, इस घराने की फजीलत वगैरह बंदा बयान ही नहीं कर सकता, किसी की जबान में दम ही नहीं। जिब्राइल की तो लड़खड़ाती है, वहां से इजाजत मिल चुकी थी, चादर के पास आके रुके या नहीं रुके। खुदा का शुक्र अदा करो, जाओ हुसैन की तारीख पढ़ो। अल्लामा हाशिम बहरानी ने लिखा है, कभी तो अपने मुकद्दर पे फख्र किया करो, कभी तो ये सोचो कि तुम कपड़ों में नहीं आ सकते, आज इतनी मेराज पे चले गए हो, इतनी मेराज पे चले गए हो कि तुम्हारा सीना फट रहा है, कलेजा बाहर आके धड़कने के लिए बेताब है। खुदा की कसम कभी तो सोचा करो, मैंने इन आंखों से पढ़ा है, हाशिम बहरानी ने लिखा कि हुसैन के किसी भी काम के लिए जिस फरिश्ते को एक बार इजाजत मिली, उसका नंबर दोबारा कभी नहीं आएगा। अब तुम कितने खुशनसीब हो, यहां भी मजलिस, वहां भी मजलिस, यहां जमीन, वहां जमीन, यहां नया, वहां नया। एक बार जिसका नंबर आ गया दोबारा नहीं आता, तुम मुकद्दर के धनी नहीं हो, बार बार हुसैन का काम कर रहे हो। ये चक्करबाजियों में ना पड़ा करो, छोटा सा मुंह बड़ी बड़ी बातें, नजर इतना क्यों बन रहा है। अरे आपको क्या तकलीफ है,
आप कंजूस है अपने घर रहिए, क्योंकि मेरे मौला ने कह दिया जिसके दिल में कंजूसी है उसमें अली नहीं है। भाई भाई आपकी पर्सनल कंजूसी से हमें क्या मतलब, हमें क्या मतलब आपकी पर्सनल कंजूसी से, या आपने अपने बेटे के वली में लुटाया, हमें क्या मतलब। हम तो कौम के आईने में देखेंगे सबील पे खर्च किया या नहीं। नहीं, अहले बैत की राह में दिल खोल के खर्च करो। कुछ लोग आते हैं मेरे पास, ये लोग हैं ढेर श्याने, भाई बंबई से आया हूं तो कुछ लफ्ज वहां के इधर पहुंचाऊं, ढेर श्याने हैं खुदा की कसम, बड़े तेज आके कहेंगे, छोटा सा मुंह बना के मौलवी के पास बैठेंगे और कहेंगे मौलाना दुआ कीजिए ना अल्लाह हमें भी दे तो हम भी खर्च करें। ये लोग हैं बहुत तेज, जाके कुरान और हदीस पढ़ो, ये लिखा नहीं है कि हमारी राह में दोगे तो हम देंगे। अहले बैत रकम नहीं देखते, नीयत देखते। एक बंदा दिन में 500 कमाता है, मजलिस में 250 दे दिए तो उसने अपनी 50% दुनिया दी है, और एक बंदा दिन का 1,00,000 कमाता है, 1,000 रुपए दिए, क्या दिया। अहले बैत के यहां परसेंटेज देखा जाता है, लिहाजा तुम्हें क्या क्या बताऊं, 1 रुपए भी हुसैन पे खर्च करते हो ना तो हुसैन कर्ज नहीं रखता, तुम्हारा बाल बाल बिका हुआ है हुसैन के आगे, बाल बाल तुम्हारी आल बिकी हुई है, खरीदा हुसैन ने, खरीदा हमें हुसैन ने, हम आज जो अनमोल हैं हुसैन के खरीदने की वजह से, बस सिमट गई बात। और क्या किया जाए, कल इंशाल्लाह आप लोग असल में इतनी ताखीर से आते हैं, आ रहे हैं आ रहे हैं आ रहे हैं, आप गदीर ही भूल चुके हैं। गदीर में मोहम्मद ने यह किया था कि जो आगे बढ़ गए उन्हें पीछे बुलाओ, जो पीछे रह गए उनका इंतजार करो, और अली ने अपने जमाने में ही कह दिया था कि हम वो नुक्ता इतदाल हैं, जो आगे बढ़ गया वो भी गया, जो पीछे रह गया वो भी गया, यानी जो अली को अल्लाह कहेगा वो भी मरा, और जो अपने जैसा कहेगा वो भी गया। अली बंदे और खुदा के बीच के राबते का नाम है। कभी इनके घराने के बारे में शक न करना, खुदा की कसम 100 आयतें दिखाऊंगा जो अबू तालिब ने अपने शेर में पहले कहा, खुदा ने कुरान में बाद में रखा। शान अबू तालिब कोई क्या बयान करे, अल्हम्दुलिल्लाह अबू तालिब ने पहले कहा, क्या सूरह हम्द में अल्हम्दुलिल्लाह रखूंगा अबू तालिब, तुझे काफिर कहने वाला भी झूम झूम के पढ़ेगा। तुझे काफिर कहने वाला भी झूम झूम के पढ़ेगा। अगर अबू तालिब से इतनी दुश्मनी है निकाल दो। और अच्छा यही नहीं हुआ, अल्लाह ने सूरह हम्द में रख दिया, मोहम्मद ने कह दिया कि जिसकी नमाज में सूरह हम्द नहीं उसकी नमाज नहीं। बहुत बहुत फजीलत है, मैंने बताया तो सरकार के ऊपर यह किताब अल्लामा अमीनी ने किताब लिखी है, उसमें बताया है कि यह जो फितरत का दौर है ना, इसमें हुज्जियत का काम, वसायत का काम इनके घराने ने अंजाम दिया। तुम देखो ना, हजरत अबू तालिब के बाबा ने, ये मां पहले जो है बेटे को मीरास में मिलती थी, अब्दुल मुत्तलिब ने हराम किया, तब आप पहले जितनी बार चाहो लगा लो चक्कर, अब्दुल मुत्तलिब ने कहा सिर्फ 7 चक्कर लगेंगे, खुदा ने कहा अब्दुल मुत्तलिब जो तुमने कह दिया वही हो गया। कानून बनाए, ये घराना फिक्रों में आने वाला घराना नहीं है, जो फजीलत समझ में ना आए, तुम लावारिस थोड़ी हो, पर्दे में तुम्हारा वारिस बैठा है, उसकी तरफ लौटा दो कि मौला जब आइएगा तो मुझे समझा दीजिएगा। जरूरी थोड़ी है कि हर बात समझ में आ जाए, गुजारिश कर रहा हूं।
और एक मशवरा भी दे रहा हूं और यहीं से मसाइब शुरू करूंगा। अगर फजीलत की कोई बात अहले बैत की मसाइल फजाइल समझ में ना आए तो इनकार मत करना, बल्कि दाहिना हाथ सीने पे रखना और बायां हाथ सर पे, और दोनों को थपकी दे के कहना अभी तुम इतने बड़े नहीं हुए कि अली समझ सको। अभी हमारी हैसियत छोटी है, खुदा की कसम अबू जर न समझ सके अली के मुकम्मल फजाइल। आज हजरत अबू तालिब इस दुनिया से गए, एक जुमला से पढ़ूंगा उसके बाद चंद फिक्र मसाइब के पढ़ूंगा, लेकिन एक जुमला हजरत अबू तालिब के मसाइब का पढ़ूंगा जो बहुत बाद की तारीख ने लिखा, लेकिन आज से 200 साल पहले लिखा कि अबू तालिब के जनाजे पे मोहम्मद ऐसे रो रहे थे जैसे अकबर के जनाजे पे हुसैन। क्रिया किया करो मेरे बच्चों, तुम्हारे आठवें मौला ने कहा है कि माओ को चाहिए अपने बच्चों को रोना सिखाए। अपने बच्चों को कहा करो कि मजलिसों में ऊंची आवाज में रोया करो, तुम्हारी आवाज फातिमा को बहुत पसंद है। मैं दुआ देता हूं आपको कि मौला इमाम जमान के लश्कर अव्वल के सफे अव्वल में खड़े हो। अबू तालिब पे रोना चाहते हैं तो आइए मोहम्मद का मरसिया पढ़ता हूं। सुन तो लिया ना कि ऐसे रो रहे थे जैसे हुसैन अकबर के लाशे पे। मैं बताऊं अकबर के लाशे पे हुसैन कैसे रो रहे थे, यही तारीख ने लिखा कि कभी पेशानी चूमते हैं, कभी रोसार चूमते हैं, फिर चेहरे को मिला के कहते हैं अकबर कुछ बोलोगे नहीं। खुदा की कसम जिस अंदाज में आप गिरिया करते हैं अल्लाह आपकी आवाज को सलामत रखे। अकबर कुछ बोलोगे नहीं, वैसे ही अब्बा खुदा की कसम जनाबे मोहम्मद अरबी अपने चचा का शाना हिला के कहते हैं बड़े मसाइब हैं अबू तालिब के। दो जुमले सुनाया सिर्फ इसलिए ताकि अगले बरस तक किताबों में तलाश करो कि अबू तालिब के जनाजे पे कौन कौन सा मरसिया पढ़ा। लिखा है कि मोहम्मद ने अबू तालिब का जनाजा न छोड़ा, यूं दोनों बाहें चचा के गले में डाली और आवाज दी चचा मुझे गले कौन लगाएगा। चचा सब मुझे मारने आते थे, आप सीने में छुपा लेते। फिकरा सुन लेना, एक मरतबा जोर से सीने को दबाया और दबा के कहा चचा अगर आज आप नहीं बोले मोहम्मद मर जाएगा। बस दो जुमले सिर्फ भाई। सरकार ने अबू तालिब सरकार पे सलाम पढ़ा, भाई ने जनाबे सकीना के हाल से चंद शेर पढ़े थे। मैं तुम्हें सिर्फ बीबी सकीना की एक मुसीबत सुनाऊंगा। देखो जब नाम आया करे ना सकीना तो रो लिया करो, इसलिए कि मरसिए की किताब का नाम है सकीना। अब सरो सीना पीट के रो ना। तुम्हें आज बीबी सकीना की जबानी सिर्फ दो जुमले सुनाऊंगा, सिर्फ दो जुमले, किसी रावी की जबानी नहीं सुना रहा हूं, बीबी सकीना की जबानी सुनो। बीबी सकीना को मेरी तरफ देखो, मसाइब समझ जाओगे। बीबी सकीना को
अब्बास जमीन पे चलने नहीं देते थे। यार शर्म करके डर होया करो, शर्म करके डर होया करो। हुसैन की ये बच्ची बड़ी मजलूम है। ये मसायब तुम्हें याद रह जाएंगे। हाँ खुदा की कसम मैं मर भी गया तो ये मसायब तुम्हारे जहनों में महफूज रह गए। अब्बास सकीना को जमीन पे नहीं चलने देते थे। बीबी जमीन पे चलती थी ना, अब्बास की नजर पड़ती थी, गोद में उठा लेते थे, गोद में उठा लेते थे। देखो तुम भी चचा हो, तुम्हारी भी भतीजियां होंगी, गोद में उठा लेते तो उठा के कहते थे, अरे मेरे होते हुए मेरे आका की बेटी जमीन पे चले। आजादारों भावनगर के मोमिनीन कयामत हो गई, सकीना को चलने ही नहीं देते थे, हमेशा उठा लेते थे। इन आंखों से पढ़ा। सात कदम हाथ में रस्सी बांधी गई, खींचा गया। अल्लाह की कसम ये गाजी का परचम है। सात कदम चल के सकीना बैठ गई। या अब्बास मेरे मौला, या शाहिद रिज़वी को इसी जुमले पे मौत दे दे, या समझने की तौफीक दे दे। सकीना बैठ गई, फिर फुरात का रुख किया और रो के कहा, चचा आइए ना, अगर पहले चलने दे दे आदत तो बन जाती। जो बच्ची सात कदम चल के बैठ गई हो, जो बच्ची सात कदम चल के बैठ गई हो, वो करबला से कूफा। यार बेटियां हैं, तुमने गोद में पाली है। एक जुमला तुम्हें सुना दूं, मेरे घर बच्ची है, नाम सकीना है। मेरे घर मैं सख्त दिल नहीं हूं, बखुदा सख्त दिल नहीं हूं। एक दिन मैंने उस बच्ची को, मीनाज तुमने देखा होगा, सलमान तुमने भी देखा है, उस बच्ची को मैंने गोद में उठाया। दोपहर का वक्त था, मैं लेके नीचे उतरा, लेके नीचे उतरा। मैंने उससे कहा, बेटा मैं एक मसायब समझना चाहता हूं। खुदा करे मैं समझा सकूं तुम्हें, मैं बीबी सकीना के मसायब पढ़ नहीं पाता हूं। अब्बास से आज भीख मांगी है कि मुझे पढ़ने की तौफीक दे। तो नौजवानों मुझे माफ कर देना, बुजुर्गान मेरा दिल सख्त नहीं है, मैं अपनी जिगर के टुकड़े को नीचे लेके आया। मैंने कहा, बेटा आज तेरे बाबा को मसायब समझना है। मेरे कलेजे से चिमटी हुई थी, मैंने कहा जमीन पे उतर जा। जब वो उतरने लगी ना, मैंने उसके पैर से चप्पल निकाल दिया। मेरे साथ चंद कदम नंगे पैर चल, पांच कदम चल के रोने लगी, आवाज दी, बाबा चल के
तेज धूप थी, रोने लगी कि बाबा मेरा पैर जल रहा है, मैंने करबला का रो किया, मैंने कहा बाप मेरी बेटी इतनी कम शिद्दत में पांच कदम नहीं चल पाई, तेरी पति की तकीरा करबला में कूफा कूफा के चार। दो मिनट और पढ़ लो, दो मिनट से बताऊंगा आपको। आज जिनकी छोटी बेटियां हैं ना, घर जाना, गोद में उठाना, उनके तलवे को छूना, तुम्हारे रुखसार से ज्यादा नर्म होते हैं। होते हैं या नहीं जाके तजुर्बा कर लेना, तुम्हारे रुखसार से ज्यादा नर्म होंगे उनके तलवे। पढ़ दूं मसाइब, जो सात कदम नहीं चल पाई वो मीलों चलती रही, पैरों में छाले पड़ गए, छालों में कांटे चुभ गए, सकीना। हुसैन का सर जिस नैजे पे था वो रुक गया, आगे नहीं बढ़ा। जजर बिन कैस मलून, अबू अय्यूब गुनवी, हारिस बिन नौफिल, शिब्र ताजियाना लेके आया, सज्जाद को मारना शुरू किया। देखो मैं इसके बहुत तवील वाकया सब छोड़ के, तेरे बाबा का सर जिस नैजे पे था वो रुक गया है। सज्जाद ने रो के कहा जरूर सकीना कहीं छूट गई है। अच्छा दारो तुम्हें बताऊं, उलमा ने कहा है अगर बेटी का नाम सकीना रखना ना तो रोजगार पे तमाचे न लगाना। आखिरी फितरा सिमट गई बात, आखिरी फितरा। सैयद सज्जाद आए, आके कहा बहन बहन चलिए ना, मुझे वादा कर रहा हूं कब्र की आखिरी हिचकी तक याद आएंगे ये मसाइल, मुझे भी याद है आपको भी याद रहेगा, अल्लाह आपको तूले उम्र दे उज्जत का सिपाही बनाए। बहन चलेगा, पता है घुटनों में सर दिया हुआ था सकीना ने, सज्जाद की आवाज पे सर उठाया, उठा के कहा जोड़े जोड़ के कहा भैया जब तक ताकत थी चली ना, ए भैया पैरों में ताकत नहीं, आजादारों अगर तुमने बेटियां पाली है तो इस मसाए पे चीज जरूर मारना। इधर शिव ने ताजियाना मारा, उधर सकीना जमीन पे लेट गई, खेचते हुए खुद को कहां लाई पता है, आखिरी फिक्रा है, खुद को कहां लाई, हुसैन का सर जिस नैजे पे था ना वहां। अच्छा तमाचे तो बहुत लग चुके थे, इतने तमाचे लगे थे कि सर नहीं उठा पाए। खुदा खुदा किसी बेटी को यह दिन न दिखाए। बस जब बंदा कोहनियों के बल होना और तमाचे बहुत लगे हो तो सर उठाया नहीं जाता। तुम्हें क्या खबर सकीना का रुखसार कहां, शिमर का हाथ कहां।
कभी कभी हयात ने साथ दिया ना तो बीबी सकीना को जो तमाचे लगे थे ना उसकी तफसील तुम्हें सुनाऊंगा। आवाज दी बाबा बाबा, हुसैन का सर नेजे से रोने लगा। बाबा तेरी बेटी बुला रही है बाबा, बाबा सकीना खड़ी नहीं हो सकती बाबा। सरे हुसैन नेजे से नीचे आया, मैं मर भी जाऊं तो यह फिकरा जरूर पढ़ूंगा। मेरे गाजी बोला, मेरी सरकार बीबी ज़ैनब, सैयदा बीबी आपसे इजाजत लेके ये फिकरा पढ़ रहा हूं। आवाज दी बाबा बाबा बाबा, मैं खड़ी नहीं हो सकती। सर हुसैन नीचे आया क्या? बाबा बाबा इंसाफ से बताइए, आप अपनी पुपियों से पूछ लीजिए, मैंने करबला के बाद से कुछ मांगा नहीं है। मैंने कहा नहीं, जुमले पे कौन कितनी देर रोएगा मुझे नहीं पता। तारीफ के दहाने से यह फिकरा पढ़ रहा हूं, बाबा पुपियों से पूछ लीजिए कुछ मांगा नहीं है। अगर कोई यतीमा बन के कुछ मांगे तो मिलेगा। हुसैन की चीख बुलंद हुई, क्योंकि हुसैन का ही जुमला है ना, यतीम को खाली ना लौटाओ। बेटी ने कहा, बाबा अगर यतीमा बन के कुछ मांगू तो मिलेगा। मैं हाथ जोड़ रहा हूं, हुसैन की क्या कैफियत हुई मैं नहीं पढ़ सकता। क्या बेटी क्या मांगना चाहती हूँ? क्या बाबा कभी कुछ नहीं मांगा, कोई चीज का मुतालबा नहीं किया। बाबा तेरी मजलूमा बेटी तुमसे मांगती है, कर सकी ना मांगो, मगर कुछ ऐसा ना मांगना।